तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। तो जैसा कि आपको ये पुराना सेटअप का याद होगा कि जो हमने सोलर सिस्टम लगवाने से पहले हमारे पास ये एक यूपीएस लगा हुआ था जिसके साथ 6 पैनल कनेक्ट किए हुए थे, 5 पैनल 150 वाट के। तो ये बेसिक अभी बैकअप के ऊपर रखा हुआ है, अगर कभी मसला हो जाए तो हम इसको यूज़ कर लेते हैं। लेकिन ये है कि बैटरी ना यूज़ होने की वजह से ये बैटरी जो है इसकी पावर काफ़ी हद तक कम हो चुकी है और बहुत कम ही ये बैकअप देती है। तो आज हम इसके साथ एक जुगाड़ लगाने जा रहे हैं। इस गोली को तो आप बड़ी अच्छी तरह से जानते होंगे। तो आज इसके साथ एक्सपेरिमेंट करेंगे कि आया कि ये जो है बैटरी की पावर को बहाल करता है, ये गोली करती है कि नहीं करती। तो पहले वैसे मैंने हाफ ऑफ टैबलेट डाल के चेक की थी, जिससे ये बैटरी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो गई थी। पहले ये बैटरी जो थी इस राउटर के ऊपर, ये जो राउटर लगा हुआ है, आ, मेरा ख्याल ये कुछ भी करंट नहीं लेता होगा। तो इसके ऊपर तकरीबन ये 1 घंटे के बाद ये जो था यूपीएस जो था ये बीप करना शुरू कर देता था, यानी कितनी पावर है थी बैटरी की। तो अभी मैंने जब हाफ ऑफ टैबलेट इसके अंदर डाली थी बैटरी के अंदर, उसके बाद जो है इसकी जो पावर थी डिजिटल फैन के ऊपर, इसने तकरीबन कोई 5 to 6 आवर का बैकअप दिया था और ये बीप के ऊपर नहीं गई थी। तो आज हम ये 66 गोलियाँ जो हैं पूरी डालते हैं इसके अंदर और देन फिर चेक करते हैं कि इसका क्या बैकअप निकलता है और फिर आपको लाइव दिखाते हैं। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं कि मैंने सारे जो इसके बैटरी के ढक्कन थे वो सारे ओपन कर दिए, ये बड़े हुए ढक्कन। और ये है फ़िलहाल बैटरी की सूरत हाल। सेल आपको दिखा रहा हूँ, ये सेल काफ़ी हद तक ना ऊपर से ब्लैक हो गए थे। तो अभी मैंने हाफ ऑफ टैबलेट इसके अंदर डिस्प्रिन की डाली थी, तो उसके बाद जो सेल की कंडीशन है वो ऑलमोस्ट काफ़ी बेहतर हो चुकी है। तो अभी हम इसको खोल लेते हैं डिस्प्रिन को। एक दफ़ा मैं ज़रा टैबलेट सारी निकाल लूँ तो फिर मैं आपको सारी डाल के और रिएक्शन दिखाता हूँ। तो जैसा कि मैं आपको भी दिखाता चलूँ कि मैंने ये 4 टैबलेट जो थी ये बिल्कुल सही निकल आई हैं उसके अंदर से, और 2 जो हैं ये टूट गई हैं। तो अभी हम 1 बाई 1 जो है टैबलेट इसके अंदर डाल देते हैं। तो ये देखें, जैसे ही टैबलेट डालेंगे तो इसके अंदर जो है एक रिएक्शन शुरू हो जाएगा थोड़ी देर के बाद। अभी हमने एक टैबलेट डाली है, अभी हम दूसरी टैबलेट डाल देते हैं इसके अंदर। इसके अंदर जो है हम तीसरी टैबलेट डाल देते हैं, इस सेल के अंदर चौथी डाल देते हैं। इसे थोड़ा सा एहतियात करना है क्योंकि ये साथ ही रिएक्शन शुरू कर देती है। आपने हाथ को बचाना है ताकि आपके ऊपर जो है वो जो है तेज़ाब वगैरह जो है वो ऊपर आके आपके ऊपर ना पड़े। तो अभी ये टैबलेट डाल दी इसके अंदर। तो अभी ये थोड़ी देर के अंदर इसके अंदर जो है इसको ओपन छोड़ देते हैं। थोड़ी देर के अंदर जो है ये इसके अंदर ऑटोमेटिक जो है ये डिज़ोल्व हो जाएंगी, जो इसकी होती है, जैसे पानी में डालें तो डिज़ोल्व हो जाती है। उसके बाद फिर हम इसको चार्जिंग ऑन करते हैं और देन फिर आपको इसका बैकअप भी चेक करवाते हैं। और एक चीज़ मैं आपको और बताता चलूँ कि जब आपने इसके अंदर डिस्प्रिन डालनी है तो आपने ये ढक्कन बंद नहीं करने जब तक ये कंप्लीट इसका प्रोसेस जो है 10 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है, ताकि वो टैबलेट जो अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाए। क्योंकि समटाइम ये झाग बन के ये सेल से बाहर भी आ जाती है। तो इसको ज़रा अच्छी तरह से वो करने देना, उसके बाद जो है इसके ढक्कन बंद करने हैं। तो अभी तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं। तो अभी मैं अगर आपको जूम करके दिखाऊं सेल को, तो गोली जो है डिस्प्रिन की वो कंप्लीट जो है डिज़ोल्व हो चुकी है सारे सेल्स के अंदर, ये आप देख पा रहे हैं। तो अब जो है हम इसको बंद करके और इसको फाइनली चार्जिंग पे लगाएंगे और उसके बाद इसका बैकअप जो है वो चेक करेंगे कि क्या बैकअप ये बैटरी देती है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैंने सारे जो है इसके ढक्कन बंद कर दिए हैं बैटरी के। तो अभी मैं इसकी चार्जिंग ऑन कर देता हूँ और इसको चार्ज होने देते हैं और देन फिर है जो इसका फाइनल आपको बैकअप भी दिखाते हैं कि क्या बैकअप देती है बैटरी ये डिस्प्रिन की गोलियां डालने के बाद। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं अभी मैं इसकी मेन पावर ऑन कर दी है और अभी जो है मैं यहाँ से जो है इसका प्लग भी लगा दिया है और अभी मैं है जो इसकी चार्जिंग ऑन करता हूँ। तो अभी ये बीप देके चार्जिंग इसकी ऑन होगी, ये देखिए चार्जिंग इसकी ऑन हो गई है। अभी चार्जिंग भी देख लेते हैं, चार्जिंग स्टेटस क्या है, 227 वोल्ट आ रहे हैं और 2.4 एम्पेयर से चार्जिंग स्टार्ट हो गई है। आहिस्ता आहिस्ता जो है जो
इसके एम्पेयर हैं उसको बूस्ट करता जाएगा, और जैसे ही ये चार्जिंग कंप्लीट कर लेता है तो देन फिर जो है हम इसका आपको एक फाइनल बैकअप भी चेक करवाते हैं। तो अभी जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि 14:18 यानी कि 2:18 का टाइम हो चुका है। 31 टेम्परेचर है और बैटरी जो है वो इस टाइम तकरीबन 12 वोल्ट पे या 12.1 वोल्ट के ऊपर स्टिल है, और एक फ़ैन जो है डिजिटल इसके ऊपर चलाया हुआ है जो कि तकरीबन 250 वाट का करंट जो है वो लेता है, और ये इस बैटरी पे और इस इन्वर्टर के ऊपर जो यूपीएस पड़ा है इसके ऊपर ये चल रहा है। तो अभी अगर मैं वीडियो को टाइम लैप्स पे लगाता हूँ, वीडियो बड़ी लंबी हो जाएगी, वीडियो में यहीं भी स्टॉप करते हैं और दोबारा जो है वीडियो को कंटिन्यू किया यहाँ से। तो अभी आप देखते हैं 16:11 यानी कि 4:11 हो चुके हैं, और बैटरी जो है अभी भी स्टिल 12 वोल्ट के ऊपर है, यानी कि तकरीबन 2 घंटे से ऊपर टाइम हो चुका है जो हमारा डिजिटल फ़ैन था उसको चलते हुए, और वो पूरी अपनी आबोताब के साथ चल रहा है। 250 वाट का मिनिमम जो मैक्सिमम लोड है इसके ऊपर चल रहा है, 18% का लोड है। आप उसके बाद स्क्रीन के ऊपर देख ही रहे हैं कि 18% का लोड चल रहा है, और तकरीबन 226 वोल्ट ये आउट दे रहा है। ये प्योर साइन वेव यूपीएस है, और साथ में आप देखेंगे कि 11.7 पे इसकी बैटरी है। बेसिक ये स्क्रीन थोड़ा-सा कम वोल्ट दिखाती है, लेकिन नीचे वाली स्क्रीन जो है वो एग्ज़ैक्ट वोल्ट दिखाती है। अगर ये थोड़ी-सी टिप्स आपको अच्छी लगी, आप ट्राई करें। अगर आपकी बैटरी ठीक हो जाती है तो आपकी इस सीज़न में पैसे बच